दोस्तों इसके पास एक रोबोट होता है और इसके पास भी एक रोबोट होता है, पर दादाजी के पास एक तार का गुच्छा होता है। दोनों घमंडी मिलकर दादाजी का बहुत मजाक उड़ाते हैं। दादाजी की आत्मसम्मान को ठेस पहुंचती है और तभी वह उन लोगों से बदला लेने की सोचते हैं। अपने तार के गुच्छे को उठाकर एक मस्त कलाकारी करना शुरू कर देते हैं। आपको समझ में नहीं आएगा कि दादाजी क्या बना रहे हैं, लेकिन आप लास्ट तक रुक जाओ, आपको सब समझ में आ जाएगा। तो लास्ट में दादाजी ऐसी कलाकारी करके दिखाने वाले हैं जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी। तो फाइनली दादाजी का पूरा काम कंप्लीट हो गया है। दादाजी ने जिस चीज को बनाया है उससे पहले देखने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। कमेंट में अपने फेवरेट एनिमल का नाम जरूर लिखना। लास्ट में दादाजी यह ड्रैगन बनाकर अपने दोनों दोस्तों के पास ले जाते हैं। फिर वह दोनों घमंडी दोस्त इसे देखकर चौंक जाते हैं।